आज मैं स्कूल जाने के लिए रेडी हूँ। अच्छा मेरी बेटी, जल्दी रेडी हो जा। चलो बेटा, स्कूल का टाइम हो गया है। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। स्कूल बस आ गई। गुड मॉर्निंग किड्स, जल्दी आओ। अच्छा बिहेव करना बेटा। बाय मम्मी। बाय बेटा, गुड गर्ल। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। बाय बाय दोस्तों।